खुली हुई है। ये तो रोबोट बने हुए हैं कार। ओह, कैप्टन अमेरिका। यहाँ तो सारे सुपर हीरोज आ गए हैं। अच्छा चलो चलते हैं। आज हल्क जा रहा है अपनी कार को लेकर। चलो चलते हैं। ओहो हो। अरे ये क्या? यहाँ तो कुछ दिख रहा है। यहाँ ये क्या है? ओहो, ये तो टॉर्च है। ओह नो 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 नो, ये तो टॉर्च है जो कितनी बढ़िया लग रही है और ये जलती भी है। चलो इसको रख लेते हैं यहाँ पर काऊ के पास। अरे नहीं, ये तो काऊ देखो घास खा रही है। ये सारे एनिमल्स घास खा रहे हैं। कितने प्यारे हैं। अरे ज़ेब्रा, ये जिराफ भी कितना प्यारा है। चलो अब थोर को लेकर चलते हैं। ओह नो नो, अरे ये क्या? अरे यहाँ भी कुछ है देखो। अरे ये तो एलिफेंट है। एलिफेंट को यहाँ रख देते हैं। चलो अब चलते हैं। चलो चलते हैं चलो। ओहो, अरे ये देखो, ये कितना प्यारा हॉर्स है और ये चलता भी है। हाँ, इसको चला कर देखते हैं। चलता तो होगा ये। अरे ये तो चल नहीं रहा है। इसमें क्या हो गया? अच्छा, इसकी चाबी भरी मेरी। हाँ, ये चलता बहुत प्यारा है। ये तो बहुत प्यारा चलता होगा। अच्छा, इसकी चाबी नहीं भरी गई थी। ये चाबी, अरे ये तो एलिफेंट भी बड़ा प्यारा लग रहा है। कोई बात नहीं, चलो इसको ही रख देते हैं। चलो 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 चलो। ओह, हेलीकॉप्टर। वाह, तो बड़ा प्यारा लग रहा है। ओहो, मिलिट्री टैंक। ये हेलीकॉप्टर कितना देखो प्यारा लग रहा है। इसके अंदर पायलट बैठा हुआ है। कमाल है कमाल है। और ये टैंक, चलो टैंक को लेकर चलते हैं दुश्मनों के छक्के छुड़ाने के लिए। ओहो, अरे यहाँ तो कुछ छपा है देखो, ये क्या है? अरे ये तो कुछ बड़ी चीज लग रही है। चलो इसको खोदते हैं। सब खोद कर देखते हैं इसमें क्या है। ओह, ये तो ट्रैक्टर है। अरे वाह, ये कितना बड़ा ट्रैक्टर है। और इसकी ट्रॉली भी होनी चाहिए। तो ट्रॉली देखते हैं। चलो इसको इधर रख देते हैं। चलो टैंक वाले भैया और देखने चलते हैं। चलो, कितना बड़ा हॉल हो गया है। अरे नहीं, ये देखो, ये लड़की स्कूटी चला रही है। ओह वाह, तो कमाल कर दिया इसने तो। कमाल कर देती है। इसको भगा देते हैं। अरे ये हल्क को किसने गिरा दिया? अरे नहीं, इसको खड़ा कर देते हैं। अरे ये तो गिर गया। अरे खड़ा हो जाओ हल्क, परेशान नहीं हो। और ये क्या है? और ये तो कुछ बड़ा लग रहा था। इसमें तो व्हील है। ये रहा। चलो इसकी खुदाई करते हैं। खुदाई करके देखते हैं क्या है। अरे ये ट्रक लग रहा है। अरे नहीं, ये तो ट्रैक्टर की ट्रॉली है। अरे ट्रैक्टर कहाँ है? ट्रैक्टर को लेकर आओ। ट्रैक्टर तो अभी देखा था हमने। ये है ट्रैक्टर। चलो ट्रैक्टर को लेकर आते हैं। चलो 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 चलो, इसमें लोड करते हैं ट्रैक्टर में। चलो, तो अच्छा लग रहा है। चलो भाई चलो। भागो भागो भागो। इसमें चलो सारे एनिमल्स रख लेते हैं। काऊ। ये है ज़ेब्रा और ये है मंकी। और ये है एलिफेंट।
एलिफेंट को भी रख लेते हैं। और ये है कैमल, कैमल भी रख लेते हैं। अब लेकर चलते हैं इसको। चलो चलो। अरे यहाँ भी कुछ दिख रहा है, यहाँ भी कुछ है शायद, देखो ये क्या है। कितना प्यारा लग रहा है, इसको साइड में रख देते हैं, साइड में रख दे। चलो चलते हैं। हल्क को भी इसमें रख देते हैं। हल्क तुम भी इनके साथ बैठ जाओ, कितना प्यारा लग रहा है हल्क बैठा हुआ। चलो चलते हैं। और ये देखो स्कूटी डोल चला रही है, स्कूटी। क्या है ये? तो मॉन्स्टर ट्रक है, कमाल करता है। चलो ट्रैक्टर को साइड खड़ा कर देते हैं। ये तो बहुत अच्छा है। अरे ये क्या है? ये तो मिक्की माउस का एरोप्लेन है। अरे कितना प्यारा चलता हुआ लग रहा है, देखो। चलो इसको साइड कर देते हैं। और ये क्या है? ये तो ऑटो है, इसमें ग्रीन कलर और येलो कलर, कितना प्यारा है। चलो अब चलते हैं, कुछ और देखते हैं, कुछ और है क्या यहाँ पर। अब तो शायद नहीं है यहाँ पर कुछ भी, देखना तो पड़ेगा। अरे ये हेलीकॉप्टर के नीचे कुछ दिख रहा है। हाँ ये क्या है बताओ, जल्दी से कमेंट कर दो, वीडियो को शेयर कर दो और अपने इस प्यारे से चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें प्लीज। ये तो बहुत प्यारी पिंक कलर की कार है, छोटी सी, कितनी प्यारी लग रही है। चलो इसको यहाँ पर रख देते हैं, येलो वाली गाड़ी के पास। ये कितनी छोटी लग रही है। अब देख लेते हैं और क्या है। यहाँ पे तो बहुत सारी चीजें दबी हुई है। हाँ अरे टैंक आ गया। चलो भाई टैंक को खड़ा करके आते हैं। ये मॉन्स्टर ट्रक के पास खड़ा कर देते हैं टैंक। ये दोनों एक साथ कितने अच्छे लग रहे हैं। हाँ ये तो बहुत प्यारे हैं। चलो अब चलते हैं। अरे यहाँ पर कुछ है, देखो ये क्या है। कितनी प्यारी है। अरे ये तो कमाल कर दिया। चलो इसको लेकर चलते हैं कहीं पर, ऑटो में रख कर ले चलते हैं। इसको ऑटो के ऊपर रख देते हैं। चलो भैया ऑटो वाले भैया चलो लेकर। अरे ये तो मिक्की माउस यहाँ खड़ा है, चलो इसके पास ही खड़े कर देते हैं। अरे ये तो रोबोट वाली कार है, कितनी प्यारी है ये रोबोट। ये कुछ कह रहा है। अरे कैप्टन अमेरिका किसने गिरा दिया? इसको खड़ा कर दो भाई। हाँ इसको भी बड़ा कर दो। ये तो खड़ा ही नहीं हो रहा है। हो गया, गिर गया, गिर गया। अरे नहीं। चलो अब चलते हैं कुछ और ढूंढने के लिए। येलो वाली कार लेकर के चलते हैं। अरे यहाँ पर भी कुछ दिख रहा है शायद, देखो ये क्या है। दो व्हील है इसमें और रेड कलर है। ये क्या हो सकता है, देखते हैं, उसको निकालते हैं। चलो निकालते हैं। ओह वाह, ये तो क्रेन है, कितनी प्यारी क्रेन है। इससे तो सब कुछ उठा सकते हैं। चलो इससे उठा कर देखते हैं। इससे जिराफ को उठा लेते हैं। अरे तो जिराफ को लेकर चल गए। गिर गई। चलो तो बहुत प्यारा लग रहा है। यहाँ पे तो बहुत सारी चीजें हैं।
अरे वाह, ये कितनी प्यारी वो गाड़ी है, पुलिस वैन है। चलो पुलिस वैन को लेकर चलते हैं अब हम घूमने के लिए। सबको टक्कर मार देती है। अरे ये तो हल्क बैठा हुआ है ट्रैक्टर में, ट्रैक्टर को लेकर चलते हैं। अरे तो लड़की को टक्कर मार दी, लड़की को टक्कर क्यों मार दी है भाई? यहाँ पे तो बहुत सारे टॉयलेट साथ आ गए हैं, अब इनको वॉश करना पड़ेगा। ये थोर तो कहीं जा रहा है, कहाँ पर जा रहा है? अरे इन एनिमल्स की घास तो खत्म होने वाली है, और ला दो इनको। चलो तो बहुत प्यारे। अरे पुलिस कार, वाह पुलिस कार, चलो चलो चलो। तुम कहाँ थे किरण वाले भैया? तुम जब से दिखाई क्यों नहीं दे रहे थे? चलो अब आगे ध्यान रखना। चलो हेलीकॉप्टर से चलते हैं। हमारा हाउस का, अरे ये तो बड़ा प्यारा एलिफेंट है, तो बहुत प्यारा लग रहा है देखने में। ओ किसी ने इसका हेड तोड़ दिया है, किसी ने तोड़ा होगा। और ये हॉर्स कितना प्यारा है, चल रहा है, कितना प्यार से चलता है। चलो इसको भी हम यहीं पर रख देते हैं, अब सबकी एक साथ टक्कर हो जाएगी। ओके बाय बाय। प्लीज़ वीडियो को शेयर कर दें और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। इस स्कूटी को वॉश करने के लिए वाटर लाते हैं, चलो कहीं से देख करके। ये बहुत गंदी हो गई है, इसको वॉश करना है। चलो वॉश कर देंगे। इतने सारे एनिमल्स हैं, इनको फिर वाले जंगल में। इस चैनल को सब्सक्राइब करें, एक लाइक करें, कमेंट करें।